नमस्कार दोस्तों, मैं आप सबका दोस्त अमन भगत और आप सबका फिर से स्वागत करता हूं हमारी इस नए वीडियो में। तो दोस्तों, अगर आपको व्हाट्सएप में वॉइस मैसेजेस का साउंड नहीं आ रहा है तो इस वीडियो में बने रहना, क्योंकि इस वीडियो में मैं इसी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन करके आपको बताने वाला हूं कि कैसे करके इसको अपने फोन में आपको ठीक करना है। ठीक है, तो बेसिकली क्या होता है कि कभी कभी व्हाट्सएप में एक प्रॉब्लम आ जाता है जिसमें कि आपको कोई भी वॉइस नोट या वॉइस मैसेज भेजता है कुछ भी रिकॉर्ड करके, ठीक है, या कुछ भी ऑडियो भेजता है तो उसका जो साउंड है वो आपको व्हाट्सएप में सुनाई नहीं देता है। ठीक है, उसमें कुछ ऑडियो तो है पर आप जो की है फुल वॉल्यूम कर दिए हो अपने फोन का, फिर भी आपको वो सुनाई ही नहीं दे रहा है। पता नहीं क्या हो गया। ठीक है, इस टाइप का प्रॉब्लम बहुत सारे लोगों के साथ होता है। और वैसे ही आप भी कोई ऑडियो फाइल भेजते हो या कुछ रिकॉर्ड करके अपने मुंह से भेजते हो व्हाट्सएप में, तो आगे वाले पर्सन के पास तो चला जाता है, पर वो आपने क्या भेजा आपको भी खुद सुनाई नहीं देता है। ठीक है, कि क्या ऑडियो किया है। तो बेसिकली होता क्या है कि व्हाट्सएप में कोई भी ऑडियो आवाज नहीं आता, सुनाई नहीं देता है। तो अगर आपके भी साथ ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो इस वीडियो में इसका जो सॉल्यूशन है 110% हो जाएगा। तो वीडियो में जो भी स्टेप्स मैं आपको बताऊंगा सब कुछ ध्यान से देखना और उसको अपने फोन में अप्लाई करना। तो चलिए वीडियो में आगे बढ़ते हैं और मैं आपको प्रैक्टिकली सब कुछ सिखाता हूँ। दोस्तों, तो जैसे कि आप देख सकते हो इधर मेरे व्हाट्सएप में एक चैट खुला हुआ है। ठीक है, और यहाँ पे देखो मैंने भी कुछ इधर वॉइस नोट भेज रखा है और आगे वाले पर्सन ने भी मुझे कुछ वॉइस नोट भेज रखा है। ठीक है, तो इधर जो मैंने वॉइस नोट भेजा है अगर मैं उसको भी सुनने की कोशिश करूँ तो इधर कुछ साउंड नहीं आ रहा है, और वही अगर मैं जो आगे से मेरे को वॉइस नोट रिसीव हुआ है उसको भी मैं सुनने की कोशिश करूँ तो उधर से भी कोई आवाज नहीं आ रहा है। ठीक है, तो मतलब कि एकदम बिल्कुल भी साउंड ही नहीं आ रहा है। तो अगर आपके भी व्हाट्सएप में ऐसा प्रॉब्लम हो रहा है तो आपको क्या करना है, सबसे पहले आपको अपने फोन में सेटिंग्स खोल लेना है। ठीक है, जो भी एंड्रॉइड फोन होगा, जो भी कंपनी का जो भी मॉडल, उसमें आपको सेटिंग तो मिल ही जाएगा। आप सिंपली सेटिंग्स खोल लेना। सेटिंग्स खोलने के बाद ऊपर में ऐसे स्लाइड करना ऊपर से नीचे, तो आपके पास इधर सर्च का एक बॉक्स आ जाएगा। आपको सर्च के बॉक्स पे क्लिक करना है एंड यहाँ पे आपको लिखना है साउंड, SOUND। ठीक है, आपको सिंपली साउंड लिखना है और सर्च कर देना है। उसके बाद जो कि है आपके सामने बहुत सारा ऑप्शन आएगा, आपको यहाँ पे देखना है साउंड एंड वाइब्रेशन। आपको इस पे क्लिक करना है। इस पे क्लिक करने के बाद देखो इधर मीडिया रहता है, रिंगटोन रहता है, नोटिफिकेशंस रहता है, अलार्म्स रहता है। ये आपके फोन में इससे भी ज्यादा रह सकते हैं। ठीक है, इधर जितना भी ऑप्शन होगा वॉल्यूम का सबको ऐसे करके फुल कर देना। ठीक है, तो इधर मैं सबको अभी फुल कर देता हूँ, ये वाला भी फुल, ये वाला भी फुल। ठीक है, तो सबको आपको फुल कर देना है जितना भी वॉल्यूम्स होता है, ये सबको फुल कर देना। फिर बैक करके व्हाट्सएप में जाकर ट्राई करना। अगर इतना करने के बाद आपका प्रॉब्लम ठीक हो गया तो सही है। ठीक है, और अगर फिर भी आपका प्रॉब्लम सॉल्व नहीं हुआ तो आपको अब नेक्स्ट चीज क्या करना है, आपको सेटिंग के अंदर में आना है फिर से, एंड उसके बाद फिर से आपको सर्च पे क्लिक करना है। इस बार आपको लिखना है सर्च में ऐप, APP। ठीक है, आपको ऐप लिखना है एंड सर्च कर देना है। उसके बाद आपके सामने ऐप लिस्ट का ऑप्शन आएगा, या हो सकता है ऐप मैनेजमेंट बोल के आए। ठीक है, तो ऐप मैनेजमेंट या ऐप लिस्ट कुछ भी आता है, एक ही चीज है। आपको सिंपली उसको ओपन कर देना है। उसके अंदर में ऐप लिस्ट इधर खोल लेना। ऐप लिस्ट खोलोगे तो आपके सामने सब ऐप्स खुल के आ जाएगा, जितना भी आपके फोन में ऐप्स है। ठीक है, तो इधर थोड़ा सा लोडिंग ले रहा है तो हम लोग थोड़ा सा वेट करते हैं जब तक ये लोडिंग लेता है। तो जैसे कि आप देख सकते हो लोड हो गया और सब इधर ऐप्स खुल के आ गया। अब आपको यहाँ पे व्हाट्सएप खोज लेना है। तो ऊपर में देखो सर्च बार है, हम सर्च पे क्लिक करके इधर व्हाट्सएप लिख लेते हैं। तो इधर मैं व्हाट्सएप लिख लेता हूँ। तो इधर देखो व्हाट्सएप आ गया, हम लोग व्हाट्सएप पे क्लिक करेंगे। व्हाट्सएप पे क्लिक करने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे स्टोरेज यूजेस बोल के एक देखने को मिलेगा, आपको स्टोरेज यूजेस पे क्लिक करना है। एंड उसके बाद यहाँ पे क्लियर डेटा के साथ छेड़छाड़ नहीं करना है, क्योंकि अगर आप क्लियर डेटा पे क्लिक करोगे तो आपका व्हाट्सएप डायरेक्टली लॉग आउट हो जाएगा। ठीक है, तो आपको क्लियर डेटा नहीं करना है, आपको करना है क्लियर कैशे। आपको क्लियर कैशे पे क्लिक करना है। ठीक है, उसके बाद ये जीरो भी हो जाएगा क्लियर कैशे करने के बाद। फिर आपको बैक आ जाना है एंड फिर आपको व्हाट्सएप पे जाके देखना है कि आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। ठीक है, अगर आपको व्हाट्सएप का प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो ठीक है, अगर फिर भी सॉल्व नहीं हुआ तो आपको अब नेक्स्ट चीज क्या करना है, आपको इधर नीचे परमिशंस पे क्लिक करना है। आप परमिशंस पे क्लिक करोगे एंड यहाँ पे आप देखना अलाउड परमिशन में कौन सा और डिनाइड परमिशन में क्या क्या है। तो जैसे कि आप देख सकते हैं मेरा इधर अभी व्हाट्सएप का 4 परमिशन डिनाइड है, तो ये सबको भी मेरे को अलाउ करना पड़ेगा। इधर देखो कॉल लॉक्स है, इसको भी मैं अलाउ कर दूंगा। वैसे ही इधर देखो कॉन्टैक्ट्स है, इसको भी मैं अलाउ कर दूंगा। मतलब जितना भी डिनाई में है ना सबको आपको अलाउ कर देना है। इधर फोन वाला परमिशन भी मैं अलाउ कर दूंगा। ठीक है, और अब ये लास्ट परमिशन बच गया एसएमएस का, इसको भी मैं अलाउ कर दूंगा। तो जितना भी आपका परमिशन डिनाइड में होगा सबको आपको अलाउ कर देना व्हाट्सएप के लिए। ठीक है, तो आप इतना कर देना एंड उसके बाद देखना आपका प्रॉब्लम सॉल्व हुआ या नहीं। अगर आपका प्रॉब्लम सॉल्व हो गया तो अच्छी बात है, अगर फिर भी सॉल्व नहीं हुआ तो आपको अब क्या करना है, आपको अपने फोन में इंटरनेट ऑन कर लेना है, या आपको वाईफाई यूज करते हो तो वाईफाई ऑन कर लेना है। एंड उसके बाद आपको प्ले स्टोर खोलना है। ठीक है, आप प्ले स्टोर खोलना, इधर सर्च पे क्लिक करना, इधर ऊपर सर्च में जाना एंड इधर लिखना व्हाट्सएप। ठीक है, आप सिंपली इधर व्हाट्सएप लिख के सर्च कर देना। अब इधर व्हाट्सएप लिख के सर्च करोगे तो इधर आपको व्हाट्सएप का ऐप देखने को मिलेगा। आपको देखना है कि इधर कोई अपडेट तो नहीं आ रखा है। अगर कोई अपडेट आया है तो आपको सिंपली अपडेट के बटन पे क्लिक करके इसको अप टू डेट कर लेना है। ठीक है, तो इधर अभी मेरा अपडेट कोई नहीं आ रखा है, अगर अपडेट आया होगा तो मैं अप टू डेट कर लूंगा। तो आपका ऐसे अप टू डेट कर लेना है। ठीक है, एंड उसके बाद अपने फोन को पावर ऑफ कर देना, मतलब स्विच ऑफ कर देना। तो इधर आप ये पावर बटन पे थोड़ी देर क्लिक करके रखोगे तो इधर आपका स्विच ऑफ करने का बटन तो आ ही जाएगा। तो इधर देखो ऐसे पावर ऑफ का बटन है या स्विच ऑफ आप बोल सकते हो, तो स्विच ऑफ वाला आप कर देना। अभी मैं नहीं कर रहा हूँ,
क्योंकि मेरा प्रॉब्लम अभी सॉल्व हो गया है, ठीक है। पर आपका अगर प्रॉब्लम सॉल्व नहीं होगा तो आप सिंपली जो कि है ऐसे पावर ऑफ या स्विच ऑफ जो होता है वो कर लेना, रिस्टार्ट मत करना, ठीक है। रिस्टार्ट वाला ऑप्शन यूज़ मत करना, सीधा पावर ऑफ या स्विच ऑफ जो रहेगा उसको कर देना। करने के बाद स्विच ऑफ को लगभग आप 5 मिनट के लिए फ़ोन को साइड में ऐसे ही छोड़ देना, डायरेक्टली फ़ोन को स्टार्ट मत करना, ठीक है। 5 मिनट के लिए ऐसे छोड़ देना थोड़ी देर, बिना चार्ज में लगाए, बिना कुछ किए नॉर्मली साइड में छोड़ देना एंड लगभग 5 मिनट बाद फिर से स्विच ऑन करना एंड फिर व्हाट्सएप में आप जाके देखना 100% जो आपका प्रॉब्लम है वो सॉल्व हो गया होगा व्हाट्सएप में, ठीक है। और आपका जो ये साउंड नहीं आने का प्रॉब्लम था वो सब आने लग गया होगा। देखो अभी मैं आपको चेक करा रहा हूँ, अभी मेरे फ़ोन में साउंड आएगा, ठीक है। अभी जो कि है देखो मैं तो देखा आपने जैसे ये वाला देखो, तो जैसे कि आपने देखा अभी साउंड अच्छे से आ रहा है, अभी कोई प्रॉब्लम नहीं है, हमारा जो प्रॉब्लम था वो सॉल्व हो गया, ठीक है। तो आप ऐसे करके जो कि है व्हाट्सएप का साउंड नहीं आने वाला प्रॉब्लम, वॉइस नोट पे या वॉइस मैसेज पे जो साउंड नहीं आता है, उसका प्रॉब्लम आप ऐसे करके बड़े ही आसानी से ठीक कर सकते हो। तो आई होप आपको ये वीडियो पसंद आया, अगर ये वीडियो पसंद आया तो इस वीडियो में एक लाइक जरूर कर देना और आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो नीचे लाल कलर का सब्सक्राइब का बटन है, उस पर क्लिक करके सब्सक्राइब भी कर देना। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और जय हिंद।